मथुरा सुना है? मथुरा। हाँ सुना है। हाँ, मैं मथुरा के पास रहता हूँ। नाइस। तुम आ जाओ। तुम लेने तो आओ, हम चल पड़ेंगे। अरे यार, अकेले मत आना, बारात लेके आना। 3 बारात लाऊं, एक ही लिया हूँ, अकेले ही आऊँ? अरे तुम खुद आ जाओ, वही बहुत है। हमारे लिए वही काफी है। ये बोली प्यार से रोस्ट कर दूं, हो जाओगे? अरे यार, तुम प्यार से मार से जैसे हो जाए वैसे कर लो यार, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। लाएंगे, पहले प्यार में तो पड़ जाओ, उसके बाद प्यार से रोस्ट करूंगी ना। अरे ओ माय गॉड, ठीक है। A few minutes later. तुम मेरे कोई रोस्ट करने पे तुलो, मैं तो बोलूंगी नहीं। ये बोली प्यार से रोस्ट कर दूं, हो जाओगे?